हाय फ्रेंड्स, सब कैसे हो। वेलकम टू माय टेल्स अकाउंट। आज आप लोगों को मैं बताऊंगा सूखा खांसी से बचने के लिए, सूखा खांसी क्योर करने के लिए आपको क्या हर्बल नुस्खे यूज़ करना होगा। तो इसके लिए आपको लेना पड़ेगा थोड़ा शूट, जो सूखा अदरक है वो, थोड़ा ब्लैक पेपर, थोड़ा जष्ठी मधु, थोड़ा दारूचीनी, लौंग, कार्डामोम, थोड़ा सूखा बासक पत्ते, तुलसी का जो मंजरी है ब्रैक्ट वो लेना पड़ेगा, और थोड़ा काल मिर्च या एंड्रोग्राफिस। तो ये सब इंग्रेडिएंट्स लेकर आपको उसका अच्छे से पेस्ट बना लेना होगा। अब इस पेस्ट के साथ आप थोड़ा हनी ऐड कीजिए। हनी शहद ऐड करने के बाद इस पेस्ट को अच्छे से मख कर इसको थोड़ा सा ड्राई होने दीजिए। ड्राई होने के बाद अब इसका छोटा छोटा टैबलेट कीजिए। टैबलेट करने के बाद एक कांच के बयाम या कांच के कंटेनर में रख दीजिए और एक वायु निरोधक ढकनी से उसको लगा दीजिए। तो कैसा लगा मेरा वीडियो, प्लीज़ लाइक, कमेंट्स एंड शेयर। फॉलो मी ऑन टेल्स मी मानस चक्रवर्ती।